अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रेहान और आज मैं जिस गाड़ी पे वीडियो बना रहा हूं वो है GMC योकोन देनाली। इस गाड़ी में मसला ये आ रहा है कि गाड़ी मिसिंग आ रही है, लेकिन किसी कोयल का ऊपर कोड भी नहीं आ रहा। जिस तरह और गाड़ियाँ, सारी दुनिया की गाड़ी जितनी भी होती है, अगर गाड़ी मिसिंग आ रही हो तो उसमें कोड बनता है, ठीक है। और कोड ये ऊपर नहीं आ रहा, और ये अगर स्कैनिंग करना हो, चेक करना हो कि ये मसला क्या है, मिसिंग क्यों हो रही है, कोड भी नहीं बन रहा, मिसिंग क्यों हो रही है, तो उसके लिए स्कैनर के अंदर ही लाइव डाटा होता है। लाइव डाटे में हर चीज़ की रीडिंग आ रही होती है, चाहे कोई भी सेंसर है, जितनी भी गाड़ी में सेंसर है उस हर सेंसर की रीडिंग, कितने वोल्ट ले रहा है, कितने वोल्ट निकाल रहा है, क्या कर रहा है, सब कुछ रीडिंग के अंदर ही होता है उसमें, यानी लाइव डाटा के अंदर होता है, ठीक है। मेरे पास स्कैनर है X-Tool PS70 Pro, ठीक है। तो चलें देखते हैं इस गाड़ी में क्या मसला है। अमेरिकन ब्रांड है, GMC में जाना है, ऑटोमेटिक सिलेक्शन कर लेंगे। योकोन देनाली है, ठीक है, ऑटो, ठीक है। ये गाड़ी का मॉडल आ गया GMC ट्रक, और ऊपर उसका विन नंबर ऑटोमेटिक इसने खुद ही सिलेक्ट कर ली। ओके, ऑटो डायग्नोज करेंगे तो इसमें पूरी गाड़ी को ये स्कैन करेगा, लेकिन ऑटो डायग्नोज में वो कोयल का कोड नहीं बन रहा, ठीक है। इसमें वो हल्की सी मिसिंग है और गाड़ी मिस फायर थोड़ा सा कर रही है। जब हल्का सा करेगी तो उसका कोड नहीं बन रहा। बाज़ कात होता है, बाज़ कात बन जाता है, लेकिन इस गाड़ी में ये नहीं बन रहा, ठीक है। ये सिस्टम डायग्नोज करेंगे। अभी हमने इसके देखना है इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, ठीक है। ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल है, रीड ट्रबल कोड, फ्यूल ट्रिम सिस्टम लीन बैंक 2, ठीक है। ये अभी इसका कोड बन रहा है। हालांकि इधर अगर कोई भी कोयल ख़राब है तो इधर इसका कोड भी बनना चाहिए कि एक कोयल ख़राब है, दो ख़राब है, तीन ख़राब है, ठीक हो गया। अभी हम चलते हैं लाइव डाटा में। ये है लाइव डाटा। अच्छा, इसमें सारे जितने भी हैं, इसमें इसके फंक्शन अगर आपने चेक करने हो, ठीक है, किसी की रीडिंग वगैरह, तो इसमें हम चेक कर सकते हैं। तो फ़िलहाल अभी हम करते हैं मिस फायर। ये है मिस फायर, ये सारे सिलेंडर आ गए हैं, ठीक है। अभी ऑल सेलेक्ट ऑल कर लेते हैं। मैं थोड़ी सी रेस प्रेस करता हूँ। कोई भी सिलेंडर मिस फायर कर रहा होगा तो इधर जो रीडिंग 00 है इस पर वो ब्लिंक करेगा, यानी वो नंबर ब्लिंक करेगा कितनी दफ़ा ये शॉर्ट कर रहा है, मिसिंग कर रहा है, ठीक है। ये 4 नंबर तक ठीक है। ये देखो, ये 7 नंबर जो है, 7 नंबर अभी मिस फायर कर रहा है। ये कभी कर रहा है, कभी छोड़ देता है, कभी करने लग जाता है, कभी छोड़ देता है। और ये देखो, फिर ये 2 पे इसकी 2 दफ़ा ये मिस फायर किया है, अभी रेस मैंने की है, ये देखिए, ठीक है। ये कभी छोड़ देता है, जब छोड़ देता है तो हल्की सी गाड़ी ठीक हो जाती है। जब मिसिंग करता है, मिस फायर करता है, तो दोबारा फिर से वो इस तरह करने लग जाता है। अभी फिर आएगा, मिस फायर करेगा ये, ठीक है। जितनी दफ़ा मिस फायर करेगा लाइव डाटा के ऊपर जो चीज़ हम चेक कर रहे होते हैं उसके ऊपर उसकी रीडिंग आ जाती है। अच्छा, अगर हमने इसको बस अकेले को चेक करना है, 7 नंबर को, तो इसको अकेले को भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं करके। तो इधर हम इसका ग्राफिक में, ठीक है, ग्राफिक में भी हम इसको देख सकते हैं कि ये कितना मिस फायर कर रहा है। ये देखो, ये भी, इसमें भी मिस फायर कर रहा है, ठीक है। अभी हमने इसको इस तरह इस चीज़ में देख लिया। अगर हम वेव्स में देखना चाहते हैं तो ये देखो, ये मिस फायर कर रहा है। हालांकि इसमें रीडिंग नहीं चलनी चाहिए। अगर मिस फायर होगी तो इसमें ये जो वेव, ये लाइनें, ये इस तरह लाइनें चलेंगी, ठीक है। और मैं आपको चेक कराता हूँ। ये अभी मैंने 2 नंबर सेलेक्ट किया है, ओके, ग्राफिक, ओके, वेव, ये देखें, इसमें कोई लाइन, कोई कुछ नहीं चल रहा है, ठीक है, ठीक है। ये 7 नंबर, इसकी कोयल जो है 7 नंबर, वो मिस फायर कर रही है। और इसकी मैं कोयल की लोकेशन भी बताता हूँ। ये है इसका इंजन,
और वो 7 नंबर कोयल है ये वाली, ठीक है। ये 7 नंबर कोयल है, ये 8 सिलेंडर गाड़ी है। और ये जो कोयल नंबर 7 है वो ये मिसफायर कर रही है ये वाली। ओके, वीडियो देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।